फरहान अख्तर रितेश सिद्धवानी ने हमेशा एक नई कहानी कहने का प्रयत्न किया है अपनी फिल्मों में। कार्तिक कॉलिंग कार्तिक में भी दर्शकों को एक नई कहानी सुनने का अवसर प्राप्त होगा। इस बार भी फरहान और रितेश ने डायरेक्शन की बागडोर एक नए डायरेक्टर को सौंपी है, विजय लालवानी। बॉलीवुड बिजनेस में आपका स्वागत है। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ऑन आवर शो। थैंक यू। सबसे पहले सवाल आपसे, आपकी फिल्मों में दो कॉमनैलिटी, दो समानता रही है। पहली बात, आपकी फिल्मों में आप हमेशा एक नई कहानी कहते हैं, और दूसरी बात, फरहान अख्तर के अलावा आपने हमेशा नए डायरेक्टर्स के साथ काम किया है। आई थिंक इसका एक मेन रीजन, आई मीन स्टोरी तो डिफरेंट होनी चाहिए, वरना हमेशा हम लोग टीवी पे देखते हैं, लोग कहते हैं कि मेरी फिल्म अलग है, मतलब वेरी रेयरली। सो आई थिंक, लेकिन विजय ने जब ये कहानी लिखी और जब आप इसे देखोगे, इमीडिएटली एक इंस्टिंक्ट रिएक्शन होता है कि आई थिंक इट्स द ओनली फिल्म जो हम लोग ने आई थिंक लीस्ट प्री प्रोडक्शन में मेहनत की, एंड वी पुट इट इन टू शूटिंग, बिकॉज इट केम विथ अ स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायलॉग रिटन। It was 95% there, and there was very less for us to add. मतलब बाकी फिल्में, you know, we'll work, एक राइटर स्टोरी लेके आता है, फरहान and we discuss it, we give our feedback, वो चेंजेस करके आते हैं, और you know, आपको उनको कन्विंस करना पड़ता है। विजय के साथ सिर्फ एक मेजर हर्डल था, बस उसके सिवाय कुछ नहीं। तो वो मैं आपको नहीं बता सकता, you watch the film for that. लेकिन वो जब after one week after the film is released, I can come and tell you. But that was the only hurdle. And more than not a hurdle, मतलब उनको convince करना पड़ा. And I think he understood it, and लगा के इन लोग बिचारे मुझे सिर्फ इतना ही कह रहे करने को और मुझे माननी चाहिए, बाकी तो सब मेरा इन लोग, you know, to be honest, the script was just perfect. And we thought that why not, you know, like if it's all ready, we should put it. And I think within a month of three to four months, we started shooting the film. So हम लोग मिले थे end of November में, हम लोगों ने picture Jan में announce की, December में announce की, और Jan में pre-production हो गया, April 1st we started shooting. Yeah. Wow. So it was actually quite quick. I think it's a, you could put it, summarize it as a interesting romantic thriller set in a drama. So you'll find it, you know, that's what I'm saying. When you see the film, एक regular college going लड़का नहीं है जो, you know, एक लड़की को woo करता है, और एक जो candy floss kind of romantic film है, it's not that. There is a very, there is a strong romantic element to it, but also at the same time, it's more matured and identifiable. So the minute you see it, you'll find that yeah, it's more real and believable. You know, so that's what the script offers. Right, but har film mein ek nayi kahani chunna, that must be very tough. I think it's, you know, a sensibility. I think jab writers hamare paas aate hai, they know that inka ek particular track hai, the kind of films they want to make, the kind of stories they want to say, you know, so they know hamari jo sensibilities hai. So I think they come to us knowing that they are, okay, hamari film yahan pe jyada achhi position hogi. And so I think yeah, but it is something which is purely when you're instinctive, you know, aap padhte ho, और अगर आपको ये पसंद है, यू आइडेंटिफाई विथ हिज जर्नी, आप लीड कैरेक्टर की इमोशन को फील करते हो, यू फील हिज जॉय व्हेन ही इज हैप्पी, यू फील हिज सॉरो व्हेन ही इज इन पेन। सो आई थिंक दैट्स समथिंग व्हिच हैपेंस विद अ स्क्रिप्ट, और इफ यू एंड यू नो इट देयर द फर्स्ट रीडिंग, यू नो देयर इज पोटेंशियल, एंड इवन इफ इट्स 60% देयर, द बैलेंस यू हैव टू सिट एंड वर्क आउट, यू नो, तो यू विल शेयर योर एक्सपीरियंस विद दोस डायरेक्टर और द राइटर, एंड आइदर ही विल कन्विंस यू विद why is he like that, or he'll buy your viewpoint, you know. So I think that's what happens, you know, constantly. And again, working with new directors like Vijay, or we worked with Abhinay, Zoya, yes, Abhishek, all these people, I think they are all, you know, they bring in a certain amount of freshness. Yes. You know, and I think unke saath you, and working with new directors, you get to nurture new talent, which is great. Right. You know, and ya to aap apni experience unke saath share kar sakte ho, or you learn from them. So it's a two-way process, you know. So I think we are working with, but it's not that we are not. In fact, next year we are working with Sudhir Mishra in a film, okay, who's made enough number of films. So we, next year his film is going to get into production in 2011. So it depends. Yeah. I think we only connect to the story and nothing else. Nothing else. Okay, Vijay, hum ye aapki pehli film hai. Of course. हम आपके बारे में ज्यादा नहीं जानते, सिर्फ इतना जानते हैं कि आप एड इंडस्ट्री से, एड वर्ल्ड से कनेक्टेड हैं। कुछ बताएं अपने बारे में, और ये फिल्म, इस फिल्म का जन्म कैसे हुआ? बेसिकली मैं 2002 में बॉम्बे आया था एडवर्टाइजिंग में। मेरा बैकग्राउंड आर्ट का है, आई हैव डन कमर्शियल आर्ट, अप्लाइड आर्ट, एंड आई जॉइंड इन आर्ट, एंड देन व्हाइल इन एडवर्टाइजिंग आई शिफ्टेड कंप्लीटली कॉपी, मतलब कॉपी मतलब आइडियाज लिखना, कॉपी लिखना, एड्स बनाना। तो 5 सालों के फासले में मैंने कुछ 150 एड्स किए थे, और इसके बाद मैं तंग आ गया था एडवर्टाइजिंग से। मुझे हमेशा प्रॉब्लम था कि मैं हमेशा जो भी कहानी कह रहा हूँ वो 30 सेकंड की, और हमेशा एक ब्रांड बेच रहा हूँ मैं। आई वांट टू हैव द कंप्लीट क्रिएटिव फ्रीडम कि मुझे बस कहानी कहनी है, एंड द अल्टीमेट क्रिएटिव फॉर्म वुड बी फिल्म, बिकॉज इट्स गॉट म्यूजिक एंड सिनेमाटोग्राफी और वो सब कुछ। तो मैंने डिसाइड किया कि अब मैं फिल्म लिखना और करेक्ट लोगों से मिलना परसू करूंगा। उसमें 3-4 साल निकल गए।
फाइनली 2007 एंड मिड में मैंने एडवर्टाइजिंग बंद किया और मैं फुल टाइम लोगों से मिलना शुरू किया एंड आई स्टार्टेड राइटिंग. 2007 में एक बार मैं एक रेस्टोरेंट में बैठा था खाना खाते हुए एंड काफी प्रॉब्लम्स चल रही थी मेरी लाइफ में, जस्ट थिंकिंग वाइज, यू नो, शुड आई लीव माई जॉब, यू नो, काफी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स वगैरह वगैरह. मैं तंग आके था सोच सोच कर, तो मुझे लगा कि शायद इट बी सो मच बेटर इफ आई जस्ट गेट फ्रॉम समवन एंड ही सेज, विजय तू इतना चिंता मत कर, तू बस ये कर एंड आई डोंट हैव टू डू द थिंकिंग एंड समबडी एल्स हेल्प मी आउट. और मुझे आइडिया काफी मजेदार लगा, तो मैंने अपने मोबाइल पे जॉट कर लिया. एट द बैक ऑफ माय माइंड दैट आइडिया, आई केप थिंकिंग इट कैन मेक अ वेरी इंटरेस्टिंग मूवी एंड आई केप राइटिंग स्क्रीन प्लेज फ्रॉम 2002. ये मेरी पांचवीं स्क्रीन प्ले होगी जो मैंने लिखी है. तो बाय देन आई वाज ऑलरेडी वेरी श्योर अबाउट हाउ अ स्क्रीन प्ले इज रिटन एंड हाउ यू परस्यू इट, मगर ये कहानी इट बिकेम वेरी क्लोज टू माई हार्ट. तो इसलिए मैंने डिसाइड किया कि ये फिल्म मैं डायरेक्ट तो पक्का करना चाहूंगा और मैं अगर चाहूं, अगर हो सके मैं प्रोड्यूस भी करना चाहूंगा. फिर आपकी मुलाकात रितेश और फरहान से कैसे हुई? अ वेरी क्लोज फ्रेंड ऑफ माइन रेंसिल डिसिल्वा, ही वाज द वन हु एक्चुअली इंस्पायर्ड मी टू डायरेक्ट. ही टोल्ड मी, विजय यू आर अ वेरी गुड राइटर एंड आई हैव सीन हाउ यू हैव डन योर वर्क इन एडवर्टाइजिंग एंड यू आर रेडी टू डायरेक्ट. उसने मुझे अमित चंद्रा से मिलवाया जो मेरा अब बिजनेस पार्टनर है, हम लोग की कंपनी है मैजिक बीन्स प्रोडक्शंस. तो जब मैं अमित से मिला, उसने कहा कि हम लोग ये पिक्चर बना सकते हैं मगर आई थिंक द राइट थिंग टू डू इज लेट्स गो टू रितेश एंड फरहान बिकॉज दे नो ईच अदर फ्रॉम बिफोर. उन्होंने बोला कि दे विल एक्चुअली बी द बेस्ट पार्टनर्स टू मेक दिस फिल्म बिगर एंड बेटर देन व्हाट वी कैन डू इट टुगेदर. इसलिए हम चले गए रितेश और फरहान के साथ लिटरली स्टीकिंग एडवाइस कि हम लोग ये पिक्चर कैसे बनाए. राइट. एंड देन जब हम लोग ने नरेट किया तो उन्होंने कहा कि लेट्स मेक दिस फिल्म टुगेदर एंड आई थिंक आई हैड दैट लकी ब्रेक कि पहले ही साल में कुछ महीनों में ही इनके साथ मुलाकात हो गई एंड दे गिव मी द विंग्स टू मेक दिस मूवी. जब आपने इन्हें कहा कि कहानी ऐसी है, एक ऐसे शख्स की है जो स्वयं अपने आप को फोन करता है, जिसे एक कॉल आता है, हाँ, और वो भी कहता है कि वो कार्तिक है, कार्तिक मतलब, है. तो इनका रिएक्शन क्या था और आपका रिएक्शन क्या था ये कहानी सुनकर? आई थिंक इंटरेस्टिंग, लाइक आई एम सेइंग, इंटरेस्टिंग एक नॉवेल आइडिया है, यू नो, बट आप जब तक फिल्म देखोगे नहीं यू वॉन्ट नो ये कॉल कैसे आते हैं, ये आदमी जो फोन कर रहा है कौन है, क्या ये कार्तिक है, ये कौन है, कैसे हो रहा है. तो व्हेन आई वाज रीडिंग द स्क्रिप्ट मैं उस आई कुडंट एवर कैच इट. सो आप जब फिल्म देखोगे इट विल टेल यू दैट अरे मे बी यू नो इसका कोई फ्रेंड इसके फोन कर रहा है, या तो ये आदमी खुद को फोन करता है, इज ही सफरिंग फ्रॉम सम इलनेस. सो यू विल कीप फीलिंग वॉट एवर यू फील एंड वो था, बट देन एज द स्टोरी गोज फॉरवर्ड यू स्टार्ट डिस्पेलिंग ईच ऑफ दोस बिलीव्स कि ये भी हो सकता है, नहीं यार ये तो और कोई होगा, ऐसा है. सो इट कीप्स यू गोइंग एंड यू नो द फिल्म मिसलीड्स यू. तो आपको एक मिसलीड करके लास्ट 20 मिनट्स में आके इट ब्रिंग्स यू बैक इनटू द प्लेस एंड टेल्स यू अभी ये कैसे हो रहा है. सो ऑनेस्टली आपको पता नहीं चलेगा, यू विल फील के मुझे मालूम है बट वो कैसे हो रहा है एक बहुत ही अलग ही और सिंपल तरीका है और कैसे कर जैसे हो रहा है. एंड आई थिंक मोर देन दैट यू स्टार्ट बिलीविंग केयर यू नो दैट द थिंग इज इट मेक्स यू बिलीव केयर इसको फोन आता है. राइट. यू नो एंड एज अ व्यूअर यू से यार हो सकता है ऐसे. तो और वो फिल्म है एक कॉमन मैन के बारे में जिस यू नो जो एक लूजर है, एक नॉन कन्फ्रंटल, यू नो, लो ऑन कॉन्फिडेंस लाइफ में, और जो सोचता है मेरे लाइफ में कुछ नहीं हो सकता. और फिर उसे एक दोस्त मिलता है व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग, व्हिच इज द फिल्म गोज आउट ऑफ हाउ दिस अदर कार्तिक एक्चुअली हेल्प्स दिस कार्तिक आउट. तो आपका भी ये जो इनका दो रिश्ता है जो डेवलप होता है वो भी आप देखते हैं एंड देन यू थिंक दैट यू नो कि आपको पता है कि क्या हो रहा है. राइट. और जब आपने कहानी सुनाई थी इनको तो इनका रिएक्शन इंस्टेंटली यस था? या इनका उन्होंने पहले जो नरेशन ली थी रितेश ने, तो उन्होंने बोला मुझे तो पसंद है, मैं फरहान को आई वुड लाइक फरहान टू लिसन टू इट. तो दो दिन बाद जब मैं फरहान से मिला आई नरेटेड टू हिम इमीडिएटली सुने द फिनिश ही सेज आई लाइक इट, व्हिच इज एग्जैक्टली द रिएक्शन वी गॉट फ्रॉम दीपिका. जब मैंने पहली बार दीपिका को नरेट किया, जैसे मैंने खत्म किया शी सेज आई एम ऑन आई लाइक इट, व्हिच हैज बीन वेरी गुड कि इंस्टिंक्टिवली सब लोगों का कॉन्फिडेंस स्क्रिप्ट पे रहा है. इनफैक्ट आई थिंक फरहान को वो भी आइडिया कि वो एक्ट करे इस फिल्म में काफी भाग गया, ही लाइक दैट बिकॉज दिस इज अ कम्प्लीटली ऑथर बैक रोल. काफी रेयर होता है ऐसा स्क्रिप्ट जिसमें फर्स्ट फ्रेम से लास्ट फ्रेम तक इट्स कम्प्लीटली अबाउट वन कैरेक्टर. राइट. एंड एज अ ग्राफ ऑफ द कैरेक्टर एंड द ग्रोथ बहुत कुछ है जो आपको बहुत ज्योग्राफीज पे ले जाएगा, मेंटल मेकअप और the goods ups and downs and performance ke liye for any actor to show his creative muscle and acting capacity this is a very good script. So he could see that. So usne in fact kaha tha ki mujhe ki it's very difficult for any actor say no to this role because you are getting me to do this and this. Farhan abhi tak band mutthi hai, audience don't know what to expect. So if he pulls this off people are going to say my god Farhan is a star, he is brilliant. Wo jo brilliance tha I thought I will capitalize by exposing that from Karthik calling. But जब आप फिल्म की कहानी लिख रहे थे, जब आप इस फिल्म की कल्पना कर रहे थे,
तब भी आपके जहन में आपके दिमाग में फरहान अख्तर ही थे? नहीं, मैंने कहीं पढ़ा था कि व्हेन यू आर राइटिंग अ कैरेक्टर यू शुड नेवर राइट फॉर एन एक्टर, नहीं तो आपका कैरेक्टर डाइल्यूट हो जाता है ऑटोमेटिकली। आप उसके डायलॉग्स, आप उसके मैनरिज्म जैसे रखे जैसे आप इमेजिन कर रहे हो। जैसे अगर कल मैं बच्चन साहब के को मन में रख के एक कैरेक्टर लिख रहा हूं तो ऑटोमेटिकली एक डायलॉग का एक टोन आ जाता है। सो एंड आई हैव बीन राइटिंग फॉर अ व्हाइल, इसलिए मुझे अब तक ये जो पहले जो बिगनिंग में जब स्क्रिप्ट लिखते हैं हमें लगता है ये मेरा ये रोल ये करेगा, बट बाय दिस टाइम आई थिंक आई बिकम अ लिटिल बेटर एट इट। सो आई रोट इट प्योरली विद अ कैरेक्टर कॉल कार्तिक। बट चूंकि ये कहानी आपने लिखी, आप चाहते तो फरहान को कभी कह सकते थे कि इसे डायरेक्ट करें, क्योंकि वो इस समय में काबिल डायरेक्टर है। आई एम वेरी श्योर, आई वाज वेरी श्योर कि मैं ये फिल्म खुद डायरेक्ट करना चाहूंगा। मुझे लगा कि ये जो स्क्रिप्ट है इट इज वेरी स्ट्रॉन्ग, एंड अगर मैं अगर एक वीक डायरेक्टर हूं तो ऐसी स्क्रिप्ट मुझे मेरे खामियां छिपा सकती है। सो आई थॉट दिस इज द आइडियल स्क्रिप्ट फॉर मी टू लॉन्च माय सेल्फ एज अ डायरेक्टर। ओके, आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कही इस कैरेक्टर के बारे में, कार्तिक के बारे में, कि ही इज थोड़ा लोनली है, इंट्रोवर्ट है, लो ऑन कॉन्फिडेंस है, आपने कहा अनलकी है। तो ये जो खूबियां है या जो इस कैरेक्टर की जो बात है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो उस रोल में आपने फरहान को कास्ट किया है जो फरहान एक्चुअल लाइफ में, रियल लाइफ में बिल्कुल नहीं। He's so sure, he's so perfect. That's what when Vijay actually was discussing this with me, and he was telling me, in his mind, mein, obviously, us time I don't think when he met me, he was even thinking about Farhan as the actor or anything. And we were sitting and discussing. I remember Amit, me, and Vijay baithe the before Farhan even heard it. And I told him that mujhe ye script ka, because he told me at that point that ek established actor lana bahut easy tha. And I think luck by chance had not released at that point. It hadn't released. And I told Vijay, aap sirf luck by chance dekhiye. So you know Farhan's capabilities as an actor besides, because see, Rock On is more down his alley. It's completely easy. It's more him because he sings also. You know, so I said that's more as a more comfort zone for him. But I said I personally feel that the reason what you need, there needs to be some mystery around this guy. You know, like he's saying, oh, band mutthi hai, still people didn't know a lot about him. So I said that will work in favor for this character. Right. And aaj ab aap film dekhte hain, aapko lagta hai ki Farhan, aap Farhan ko nahi dekh rahe, aap Kartik ko hi dekh rahe hain. हाँ, इनफैक्ट अब तो कंफ्यूज हो जा रहा हूँ मैं। आई मेनी टाइम्स कॉल हिम कार्तिक, और मैंने सेट पे मतलब काफी इंटरव्यूज में कार्तिक की जगह फरहान बोल लिया, तो अभी नाउ इट्स ओवरलैपिंग, कार्तिक और फरहान मेरे दिमाग में बस एक ही आदमी है। ओके, दीपिका पाडुकोन क्यों? इट्स अ वेरी अनकन्वेंशनल, वेरी वेरी डिफरेंट, वेरी फ्रेश कास्टिंग। दीपिका बेसिकली व्हाट वाज वर्किंग फॉर फरहान कि उन्होंने सिर्फ दो पिक्चरें की हैं और ज्यादा वैरायटी उन्होंने अभी तक उन दो पिक्चरों में एक्सपोज नहीं किया। सिमिलरली विद दीपिका, शी इज थ्री फिल्म्स ओल्ड, जो भी कैरेक्टर्स उन्होंने प्ले किया, सोनाली इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम दैट। और ये कैरेक्टर जरूरी था कि सोनाली का कैरेक्टर जो दीपिका प्ले कर रही है, एज अ सिमिलर डीवा एस्पेक्ट, ग्लैमरस एस्पिरेशन फॉर एवरी बॉय, यू नो ऑल ऑफ दैट शुड बी देयर। अगर आप देखो कि बाकी जो उनके लीग में जो एक्ट्रेसेस हैं वो इस इंडस्ट्री में 10-15 साल से हैं ऑलरेडी, अब क्या बाकी है देखना? जो ऑडियंस है वो ऑलरेडी देख चुकी है इस एक्ट्रेस को इस अवतार में, कभी वो बोल्ड है, कभी वो सीरियस है, कभी वो सेक्सी है, कभी वो नॉटी है, वो सब हो चुका है। दीपिका को हम लोगों ने अभी देखा नहीं है। तो आई थॉट वन, आई नीड अ ग्लैमरस गर्ल एंड आई नीड समवन हु इज नॉट बीन सीन इन दैट अवतार, एंड दीपिका वाज द ऑब्वियस चॉइस। इनफैक्ट मुझे डर था कि वो इस फिल्म को हाँ कहेगी या नहीं, बिकॉज उनकी पहली फिल्म थी शाहरुख के साथ, दूसरी फिल्म थी अक्षय के साथ। तो इनफैक्ट रितेश एंड फरहान सेड यू नरेटेड एंड सी व्हाई यू ऑलरेडी यू नो क्लोजिंग योर माइंड कि आपको दीपिका नहीं मिलेगी। So, मैं गया था, नरेट कर दिया मैंने, मुझे लगा बोले वो बोले कहेगी कुछ ना कुछ, बट शी वाज ऑन इमीडिएटली एंड वाज सरप्राइज्ड कि शी एक्चुअली सेड यस। वाओ, ओके, रितेश आपकी फिल्म का सामना एक और फिल्म के साथ हो रहा है, तीन पत्ती। नहीं, आई थिंक ये टाला जा सकता था, आपकी दोस्त है अंबिका इन। या या, शी इज अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन, बट आई थिंक द ओनली थिंग इज आई थिंक उनका भी, बिकॉज हमने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया था 26, दे वर प्लानिंग टू कम ऑन 12th ऑफ फेब, फिर खान की कोई रिलीज आ गई एंड दे अनाउंस्ड इट, एंड यू नो सो आई थिंक अंबिका देन हैड टू मूव डाउन, एंड उनका एक विंडो था बिकॉज़ हर फिल्म वाज कंप्लीट मच बिफोर, मच आई थिंक बिफोर अस आल्सो, एंड सो शी हैड टू कम, एंड आई थिंक दोनों अलग ही किस्म, आई थिंक जॉनर्स के फिल्म है, आई थिंक दे बोथ डिफरेंट, एंड ऐसे नहीं है कि अगर कोई जाके तीन पत्ती देखेगा और कहेगा कि मुझे आज कार्तिक नहीं देखनी है, तो कोई फ्राइडे को तीन पत्ती देखेगा, कोई कार्तिक देखेगा, बट आई थिंक वॉट happens with it is जो आपकी marketing है, जो आपका pitch है, उससे आप किस तरीके से एक urgency create करते हो, एक desire create करते हो कि मुझे ये film देखनी है। तो I think both films are doing that, and I think अगर दोनों अच्छी है तो दोनों चलेंगी, it's not a problem। लगान और गद्दर दोनों आई थी same day पे, welcome और तारे ज़मीन पे आई थी। So there are examples and there are many examples के two films have come, they've taken away businesses from each other और दोनों खराब है। तो आई थिंक अच्छी फिल्म है तो चलेगी, सो इट्स इनफ है, ये दोनों फिल्म को अगर
even they get 8-10 shows each is more than enough. So I don't think, लेकिन अगर 4-5 film आ गई जैसे जब Rock On के time आई थी तो बहुत बड़ी मुश्किल होती है. Yes, yes, yes. फिर तो problem हो जाए. And yet Rock On stood out. Yeah. थी बॉलीवुड हंगामा डॉट कॉम पे 8 फिल्में जो उसी दिन पर आ रही थी. रितेश यू से रिलैक्स काम डाउन सब कुछ ठीक हो जाता है. किन किन लोगों की कंप्लीट नहीं होंगी. सम अदर पीपल विल चेंज द डेट्स एंड आई जस्ट वॉज होल्डिंग एंड बिलीविंग इन माइंडलेसली एंड फाइनली आज रिलीज के टाइम सिर्फ 3 पति और हम लोग आ रहे हैं. सही बात. एंड इवन अगर आप देखें जब भी मैं जैसी पिक्चर जो आई और फिर ओम शांति ओम आई और फिर सावरी आई बट जब भी मैं थोड़ा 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 करके अपने बिजनेस और फैंस बढ़ाती गई वी बोथ बिलीव दैट अ फिल्म इवेंचुअली गेट बिजनेस इट डिजर्व्स. यू कांट टेक दैट बैक. फाइनल वर्ड्स ऑन द फिल्म. आपने तारीफ की पिक्चर की. हम सब जानते हैं इट्स एन ईगली अवेटेड फिल्म बट दर्शकों को अगर कहना है इसका USP तो क्या होगा. टू मीट द कार्तिक बिहाइंड द कॉल रीच देयर ऑन 26 फेब. दैट्स द ओनली वे आपको पता चलेगा कि कार्तिक कॉलिंग कार्तिक कैसे है. बेसिकली सेम थिंग कि ये जो स्टोरी है इस फिल्म की दिस विल बी द मोस्ट डिफरेंट एंड ग्रिपिंग स्टोरी दैट दे मस्ट हैव हर्ड इन द पास्ट डेकेड. आई थिंक दैट